हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो इससे पहले मैं गाँव टॉक चैलेंज की वीडियो बना के शूट करके आ रही हूँ, तो वो भी काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है, तो वही मैं करके आ रही हूँ यूजिंग टेप। तो इससे पहले वो अपलोड होगी, तो प्लीज़ आप चेकआउट ज़रूर कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आज मैं करने वाली हूँ हिप्स चैलेंज एंड ब्रप्स चैलेंज, जो मैं पेप्सी और 400 ml की बोतल ले रही हूँ। तो इससे मुझे आएंगे डकार, तो आप काउंट करना डकार आते हैं कि नहीं। और मैं हिप्स चैलेंज कर रही हूँ। ये मतलब मैंने बनाई हुई है, चिल्ली वाली मैगी बनाई है, ये स्पाइसी मैगी। तो मिर्ची आपको दिख जाएगी इसमें। तो पहले आप मेरे ब्रप्स काउंट करना कि मुझे ब्रप्स आते हैं कि नहीं। तो देखते हैं मुझे हिचकी आती है कि नहीं। तो पहले मैं ये स्पाइसी मैगी खाऊंगी, तो देखना मुझे हिचकी आती कि नहीं। बहुत मिर्ची है गाइस इसमें। बहुत मज़ा आता है ऐसे चैलेंज करने में। मुझे नहीं लग रहा मुझे हिचकी आने वाली। बहुत स्पाइसी है मैगी। हिचकी तो अभी तक मुझे आई नहीं कोई। जानिए इस टाइम मेरा पानी पीने का इतना मन कर रहा है। हिचकी तो मुझे कोई आई नहीं। तो अभी मैं ये ब्रप्स चैलेंज करने वाली हूँ। तो ये मैंने पहले आपको बताया 400 ml की बोतल है। तो देखते हैं आप काउंट करना कि मुझे ब्रप्स आते हैं कि नहीं आते हैं। चलो तो मेरे से तो हमेशा गिरती है, तो आप ब्रप्स काउंट करना। दो हो गए, दो डकार खो चुके हैं। आप भी काउंट कर रहे हो, मैं तो कर रही हूँ, आप भी कर रहे हो। और मुझे कमेंट में बताना कि मुझे कितने डकार आए हैं, कमेंट करके ज़रूर बताना।
ज़्यादा पी लिया। मैंने कर दी है बॉटल फिनिश, बॉटल मेरी हो गई है फिनिश। तो प्लीज़ मुझे बताना ज़रूर कि मुझे कितने ड्रॉप्स आए हैं। तो वीडियो अच्छी लगी है तो करना क्या, लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना। अगर मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, जो कि बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं देना उसका। तो चलिए मिलते हैं तब तक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।